बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। 17 जून साल 2026 और मैं आपका मिसबान गुलाम मुस्तफ़ा। उम्मीद है कि आप लोग जहां भी होंगे बखैर आफियत होंगे। आप यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। नाज़रीन मोहतरम, सीज फायर की मुसलसल खिलाफवर्जी इसराइल की जानब से की जा रही है। बड़ी तादाद में अब तक हमले हो चुके हैं। ईरान ने इस हवाले से एक बड़ा इंतहाई अहम तरीन कदम उठा लिया है, एक बड़ा ऐलान कर दिया है। और इसके साथ साथ इस वक्त अब नाए हुर्मुज़ के अंदर जो है वो ड्रोन अटैक जारी हो सारी हैं। ये ड्रोन अटैक क्या ईरान की जानब से किए जा रहे हैं? अमेरिका का कहना है कि हम जो है वो इन ड्रोन को इंटरसेप्ट कर रहे हैं, इनको तबाह भी कर रहे हैं। ये मामला क्या है? क्योंकि सीज फायर हो चुका है तो फिर ड्रोन अटैक, एक जंगी माहौल क्यों बना हुआ है? कौन है जो हमले कर रहा है और कौन है जो इस सीज फायर को खराब करने की कोशिश कर रहा है? मैं मुकम्मल तफसील आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ। पाकिस्तान जो है उसने बड़ी अहम तरीन हेल्प की है। समंदर के अंदर 30 के करीब जो पाकिस्तानी हैं उनकी जान को एक मरतबा फिर बचाया। इससे पहले भी 20 ईरानियों को बचाया था। तो ये भी एक अहम तरीन खबर है। पाकिस्तान जो है वो आप कह लें कि जब से ये जंग शुरू हुई है उस वक्त से लेकर अब तक हर मोड़ पर ईरान की हर हवाले से हेल्प करता हुआ हमें नजर आ रहा है। आप इस पर क्या कहते हैं मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बताएं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसको लाजमी सब्सक्राइब भी कर लें और पाकिस्तान जिंदाबाद जरूर लिखें। सबसे पहले नाज़रीन कराम, मैं आप लोगों के साथ एक खबर शेयर करने जा रहा हूं कि ये जो अभी एक सीज फायर हुआ है पाकिस्तान की जानब से, जिसका ऐलान किया गया था, अब इसके जो पॉइंट्स थे वो जानने के लिए लोग बड़े बेचैन हैं कि आखिर किन पॉइंट्स के ऊपर इत्तफाक हुआ है। इस हवाले से सऊदी अरब का जो न्यूज चैनल है अल अरबिया, उसने एक बड़ा दावा किया है। उन्होंने ईरान और अमेरिका के दरमियान होने वाली मुफाहमत की यादाश्त के नुकात मसूल वो कह रहे हैं कि हमें हो गए हैं और वो दर्ज झैल नुकात हैं। सबसे पहले उन्होंने जारी किया है कि तमाम मुहाजों पर बशमूल लुबनान पर फौरी और मुस्तकिल तौर पर लड़ाई का खात्मा, इस पर जो है वो इनके मुज़ाकरात कामयाब हुए हैं। लेकिन लुबनान के अंदर तो हमले जो हैं वो जारी हो सारी हैं। तो ये पहला पॉइंट ही आप कह लें कि ये तो मुस्तरद हो चुका है। दूसरा पॉइंट ये है कि अमेरिका ईरान पर से बहरी नाकाबंदी फौरी तौर पर खत्म करेगा और आइंदा कोई मुदाखलत नहीं होगी। बहरी नाकाबंदी अमेरिका की जानब से खत्म की गई है, ये बिल्कुल दुरुस्त चीज है। अमेरिका ने इसमें एक अहम तरीन जो है जिम्मेदारी का रोल अदा किया है और ईरान के बहरी जहाज जो है वो वहां से गुजरे हैं। उन्होंने तस्दीक की है कि अमेरिका ने बहरी नाकाबंदी खत्म की है। हतमी मुआहदे के 1 माह के अंदर अमरीकी खित्ते से अपनी तमाम अफवाज वापस बुला लेगा। अब ये उसने अफवाज अभी वापस बुलानी है, बार ये एक शिक लिखी हुई है ये भी मुआहदे के अंदर। ईरान 1 माह के अंदर अपना हुर्मुज़ की नाकाबंदी खत्म कर देगा। अमेरिका और इसके इलाकाई शराकतदार ईरान की तामीर नौ के मनसूबे का अज़म करेंगे। इसके अलावा उनका कहना है कि जिसके लिए कम अज कम $300 अरब के फंड्स भी फराम किए जाएंगे। यानी जो खलीजी ममालिक हैं जिन्होंने इस जंग में अमेरिका का साथ दिया है वो $300 अरब की इन्वेस्टमेंट करेंगे, फंड्स फराम करेंगे ईरान को। अगर हतमी मुआहदे पर अमल दरामद हो जाता है तो अमेरिका मौजूदा तमाम पाबंदियां बशमूल अक़वाम मुत्तहिदा और आलमी जोहरी तवानाई एजेंसी के की करारदादें ख़त्म जो है वो कर देगा। इसके साथ साथ ईरान कभी भी जोहरी हथियार ना बनाने का अज़म करता है। अफजुदा यूरेनियम का मसला हतमी मुआहदे में हल किया जाएगा। तब तक अमेरिका ईरान के जोहरी प्रोग्राम पर मौजूद तमाम जो मौजूदा जो सूरत हाल है वो बरकरार रखने की इजाज़त देगा। अमेरिका ईरानी खाम तेल की बरामदात इसके अलावा बशमूल बैंकिंग, इंश्योरेंस और शिपिंग की मंजूरी देगा और ईरान के तमाम मुंजमद फंड जो है वो बहाल करेगा। ये अहम तीन पॉइंट्स हैं जिन पर हालिया सीज फायर हुआ है। ये अल अरबिया का दावा है कि हमने ये पॉइंट्स हासिल कर लिए हैं और उन्होंने ये जारी किए। अब इसमें जो पहला नंबर 1 पे जो पॉइंट लिखा हुआ है कि तमाम मुहाजों पर जंग का खात्मा। अब यहां पर कमेंट सेक्शन के अंदर मैंने देखा काफी ज्यादा लोग ये सवाल उठा रहे हैं, आगे पीछे भी सवाल कर रही है पब्लिक, कि देखें ईरान को चाहिए था कि वो पैलेस्टीन की भी बात करता और वहां पर जो एक जुल्म की दास्तान रकम है वहां पर जो जंगी माहौल बना हुआ है उसको भी खत्म करने का इसके अंदर चीज शामिल होनी चाहिए थी, सिर्फ लुबनान नहीं होना चाहिए था। आप जरूर बताएं कमेंट्स के अंदर इस हवाले से। मैं अगर आप लोगों को बताऊं अब पहले जो शिक है उसकी कैसे खिलाफ वर्जी की जा रही है, तो नाजरीन मोहतरम, ईरान की जो खातिमुल अंबिया सेंट्रल कमांड है उनकी जानिब से रिपोर्ट सामने आ रही है। रजा ज़ैदी ने इसको रिपोर्ट किया है कि इजरायली फौज ने गुज़श्ता 2 दिनों के दौरान अमरीकी सदर की जानब से जंग के खात्मे के ऐलान के बावजूद जनूबी लुबनान में 84 बार जंग बंदी की खिलाफ वर्जी की है और मजलूम लुबनानी अवाम के खिलाफ जराइम और उनको मारा है। ये 84 मरतबा, यानी आप कह लें कि 84 टाइम 84 कम अज कम मिसाइल या ड्रोन जो हैं वो दागे गए हैं
और लबनान के अंदर तबाही फेरी गई है। अभी 2 दिन ही गुजरे हैं इस सीज फायर को और 2 दिन के अंदर 84 मरतबा इस सीज फायर की खिलाफ वर्जी हो चुकी है। अब इतलात ये मौसूल हो रही हैं कि ईरान जो है वो इस चीज को बड़ा सीरियस ले रहा है। ईरान ने चूंकि पहले शिक्की ये कही हुई है कि लुबनान के अंदर जितने हमले हैं, यानी जितने भी इलाकाई हमले हैं, वो सारे बंद होने चाहिए, तमाम मुआजों पर जंग बंदी होनी चाहिए। अगर नहीं होगी तो फिर ईरान भी थरथल्ली मचा देगा। इसके साथ साथ अभी इतलात ये है कि ईरान जो है वो अब किसी भी लम्हे, किसी भी टाइम जो है वो एक बड़ा सरप्राइज दे सकता है, एक बड़ा हमला कर सकता है इसराइल के ऊपर या मिडल ईस्ट के अंदर जो इसके हवारी मौजूद हैं इनके अंदर। यूएई के ऊपर, कतर, बहरीन के ऊपर मुमकिन तौर पर हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते। उसके 2 वजूहात हैं, क्योंकि अभी हमले जो हो रहे हैं वो इन इलाकों से नहीं हो रहे, इन मुल्कों से नहीं हो रहे, तो इस वजह से हो सकता है इनके ऊपर ना किए जाएं। और दूसरे नंबर पर इस वजह से भी कि क्योंकि अब ये कुछ तहम्मुल का मुजाहरा कर रहे हैं, ये चाहते हैं कि ठीक है होना चाहिए, उन्होंने अप्रिशिएट किया है जो अभी सीज फायर हुआ है। और अगर कोई यहाँ से अटैक होता है, क्योंकि आयरन डोम सिस्टम लगा हुआ है यूएई के अंदर और इजराइल का हमायती भी है, तो इस वजह से इनके ऊपर हमले हो भी सकते हैं। इसके साथ साथ अगर मैं आप लोगों को बताता चलूं तो नाजरीन मोहतरम, पाकिस्तान की जानब से एक बड़ा अहम तरीन रोल प्ले किया जा रहा है। CNN ने एक बड़ा दावा किया। सबसे पहले ये खबर सुने, फिर नेक्स्ट खबर की तरफ चलते हैं। CNN के मुताबिक अमेरिका ईरान MOU पर दस्तखत करने के बाद से अपना हुर्मुज़ में और इसके इर्द गिर्द तिजारती जहाज रानी के खिलाफ शुरू किए गए ईरानी ड्रोन को रोकना जारी रखा हुआ है। यानी गुज़श्ता 2 दिनों के अंदर मैंने जो काफी सर्च किया है, एक बड़ी तादाद में ड्रोन अटैक जो हैं वो हुए हैं अपनाए हुर्मुज़ के अंदर। यहाँ पर पानियों में बड़े लेवल पर अटैक जो है वो देखने को मिले हैं और अमेरिकी सेंट्रल कमांड जो है वो उसको मुसलसल रोक रही है। अब ईरान का ये कह रहे हैं कि ईरान की जानब से ड्रोन हमले किए जा रहे हैं, लेकिन मुमकिन तौर पर हो सकता है कि ईरान ने ये ड्रोन हमले ना किए हों। ये जो एक हवारी है मिडल ईस्ट के अंदर अमेरिका का, उसकी जानब से कोई शरारत की जा रही हो, क्योंकि वो ये चाहता है कि मुज़ाकरात नहीं होने चाहिए, जंगबंदी नहीं होनी चाहिए और तबाही फिरनी चाहिए। इसका एक जिंदा सबूत एक और आपको दे दूं कि जो साबिक इजरायली वज़ीर आज़म हैं नफ्ताली बेनेट, वो क्या कहते हैं, वो कहते हैं कि मेरा यकीन है कि जल्द ही इजराइल में एक नई हुकूमत कायम होगी। उम्मीद है कि मैं इस नई हुकूमत की क़यादत करूंगा और मैं यहाँ से ईरानी हुकूमत को बताना चाहता हूँ, मैं आपका सबसे बड़ा डरावना ख्वाब बनने वाला हूँ। मैं उस वक्त तक पीछे नहीं हटूंगा जब तक हम आपके अवाम को आज़ाद ना कर लें और ये यकीनी ना बना लें कि आपके पास एटमी हथियार ना हो। लिहाजा आपके पास कोई उम्मीद नहीं, हम इस कोशिश में कमी नहीं करेंगे क्योंकि ये हमारी आज़ादी, हमारी सलामती और पूरे मशरक़ वस्ता के फ़ायदे की जंग है। ये उसने स्टेटमेंट जारी किया है। ये हमें वाज़ेह तौर पर बता रही है कि अगरचे अमेरिका और ईरान के दरमियान सीज़ फायर हो जाता है, बातचीत कन्फर्म भी हो जाती है, मुआहदे हो जाते हैं, लेकिन इस आप कह लें कि मुहाज पर, इस सतह पर जंग जो है वो फिर भी जारी रहनी है। तो मुमकिन तौर पर हो सकते हैं इनकी जानब से ही ये ड्रोन अटैक किए जा रहे हैं, क्योंकि इनके खुफिया अड्डे मिडल ईस्ट के अंदर बड़ी तादाद में मौजूद हैं, तो वहां से ये ड्रोन जो हैं वो दागे जा रहे हों। आपको क्या लगता है जरूर बताएं। इसके साथ साथ नाज़रीन मोहतरम, मैं अगर आप लोगों को बताता चलूं कि इससे पहले भी पाकिस्तान की जानब से अल्हम्दुलिल्लाह एक अहम तरीन रोल प्ले किया गया और 20 जो ईरानी शहरी हैं जो कि अमेरिका की हिरासत में थे उनको रिहा करवाया गया, बड़ी शान शौकत के साथ पाकिस्तान पहुंचे और पाकिस्तान से फिर उनको ईरान पहुंचाया गया। अभी एक मरतबा फिर 2 मुआज़ों के ऊपर जो है वो इनके फंस चुके हैं लोग ईरान के। 8 जो ईरानी माहीगीर हैं, फिशरमैन हैं, उनकी कश्ती समंदर के अंदर जो है वो रन अग्राउंड हो गई थी, जिसकी वजह से नाज़रीन मोहतरम बरतानवी जहाज MMA वालर ने उन्हें रेस्क्यू किया और ये ग्रुप कराची के जरिए ट्रांजिट करेगा। इसको कराची तक पाकिस्तान के थ्रू जो है वो लाया जाएगा और फिर पाकिस्तान से उनको वहां पर जो है वो मूव कर दिया जाएगा। इसके साथ साथ मैं अगर आप लोगों को बताता चलूं कि 22 ईरानी जो हैं क्रू मेंबर्स थे, वो MT डेविना, जिसे लियोनर भी कहा जाता है, नामी जहाज में से ताल्लुक रखते थे और इनका जहाज जो है वो इंट्रोडक्ट कर लिया था अमेरिका ने, और क्योंकि इसके ऊपर पाबंदी थी इस बहरी जहाज के ऊपर, तो नाज़रीन मोहतरम वो भी इनकी हिरासत में है। तो ये 20 जो हैं ये भी अब 20 नहीं सॉरी ये 22 हैं, तो ये 22 ईरानी जो हैं ये भी रिहा पाकिस्तान की जानब से करवाए जाएंगे। पाकिस्तान जो है इसमें अहम किरदार अदा कर रहा है। पाकिस्तान के जो डिप्टी वज़ीर आज़म हैं और एक्सटीरियर मिनिस्टर हैं इसहाक डार साहब, उन्होंने इस हवाले से ये बात बयान जारी की है कि हम जो है वो अहम तरीन किरदार अदा कर रहे हैं। पाकिस्तान ईरानी, अमरीकी और बरतानवी हुकाम के साथ करीबी राब्ते में है ताकि ये लोग कराची से महफूज ट्रांजिट करके जल्द अज जल्द ईरान वापस पहुँच जाएँ। लेकिन यहाँ पर मैं जो है वो एक और गुजारिश भी हुकूमत पाकिस्तान से करना चाहूँगा कि जनाबे वाला, ईरान के लोगों को तो आप बचा रहे हैं, अच्छी चीज़ है, मैं ये नहीं कहता कि नहीं बचाना चाहिए, उनके साथ अच्छे ताल्लुकात हैं, हमारे हमसाए हैं, लेकिन जो पाकिस्तान के शहरी, कराची के
सोमालिया वालों के पास कब्जे में हैं और उनकी इंतहाई भयानक और खौफनाक वीडियोस भी सामने आ रही हैं। असलिया तानिया उतान के उन्होंने रखा हुआ है और वो उनसे बड़ी मिकदार में रकम का मुतालबा कर रहे हैं। तो आपने रकम देनी है, जो कुछ करना है वो सोमालिया के अंदर जो हमारे लोग अगवा किए गए हैं काइंडली उनको भी आप रिहा करवाएं। वो पाकिस्तान के बशिंदे हैं, सबसे पहले आप पाकिस्तानियों का बनता है, फिर आप किसी को भी जो है वो उस जान बचाएं। इंसानियत का ये तकाजा है। ईरान के लोगों को भी जिस तरह से आप बचा रहे हैं तो पाकिस्तान के लोगों को भी बचाना आपका हक बनता है। आप इस पर क्या कहते हैं मुझे जरूर बताएं। मिलते हैं एक और नई वीडियो में, तब तक अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद।